हेलो फ्रेंड्स, जैन किचन में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम एक ड्रिंक बना रहे हैं। इसे हम घर का काढ़ा भी कह सकते हैं। ये सर्दी जुकाम में काफ़ी इफेक्टिव है। आइए हम बनाना शुरू करते हैं। चलिए हम ड्रिंक बनाना शुरू करते हैं। इस इम्यूनिटी ड्रिंक के लिए हमें ये इंग्रेडिएंट्स लगेंगे। फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने लिया है कुछ पत्तियाँ तुलसी, 2 इंच का अदरक का टुकड़ा, 8 से 10 लौंग, 12 से 15 काली मिर्च, दालचीनी के 3-4 टुकड़े, चीनी या गुड़, और ये गिलोय है। गिलोय की डंठल है जिसे हम कुचल के इस ड्रिंक में डालेंगे। फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने ये एक पतीले में 2 ग्लास पानी रखा है। मैं गैस ऑन कर रही हूँ। जब तक ये गर्म होता है मैं इन सभी मसालों को कूट लेती हूँ जो हमें इस ड्रिंक में डालने हैं। फ्रेंड्स, इसके लिए मैं आज 2 से 3 कप ड्रिंक बना रही हूँ, तो 1 कप में आप 4 काली मिर्च डालें तो उसके हिसाब से ये 8 या 10 काली मिर्च आप डाल सकते हैं। और लौंग 1 कप में 2 डालेंगे तो उस हिसाब से हम 6 लौंग डाल रहे हैं कि ये हमारा 3 कप ड्रिंक बन जाए। दालचीनी के मैं 2 टुकड़े ले रही हूँ। तुलसी की पत्तियाँ मैं इसी तरीके से पानी में डाल देती हूँ। तुलसी की पत्तियाँ मैंने इसमें डाल दी है। अब हमने तुलसी पानी में डाल दी है। अब अदरक और बाकी सभी को मैं धीरे धीरे थोड़ा मोटा मोटा कूटूंगी। ये थोड़ा मोटा मोटा मैंने कूट लिया है। और अब ये गिलोय है, इसको भी मैं बस जस्ट क्रैक कर रही हूँ थोड़ा सा, जिससे जब हम ये उबालें तो इसका रस हमारे ड्रिंक में अच्छे से आ जाए। ये इस तरह से मैंने तोड़ लिया है। ये मैं पानी में डाल रही हूँ। ये गिलोय के 2 पीस है, 1.5-2 इंच के, ये मैं डाल रही हूँ। ये अदरक, लौंग, काली मिर्च और दालचीनी का जो हमने क्रश किया था वो, और इसमें 3 कप के हिसाब से 3 या 4 चम्मच चीनी, अगर आप ज़्यादा मीठा लेते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। मैं इसमें 4 छोटी चम्मच चीनी डाल। अब इसे हम धीमी आंच पे 20 से 25 मिनट उबलने देंगे। फ्रेंड्स, 15 से 20 मिनट हो गए ये काढ़ा उबलते हुए। इसका कलर भी अब काफ़ी चेंज हो गया है। अब इसे हम कप में निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, ये हमारा काढ़ा बन के तैयार है। ये सभी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। जिन बच्चों को बार बार खांसी सर्दी होती है उन्हें भी आप 2 बार पिलाएं। ये काफ़ी अच्छा ड्रिंक है। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।